नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा अल्कॉफ ऑरेंज कफ सिरप का रिव्यू। दोस्तों, मेरे हाथ में जेनरिक ऐसी कफ सिरप है। जेनरिक है मगर रिजल्ट बहुत बढ़िया है, रिजल्ट बेमिसाल है। यह ब्रोमहेक्सिन, टर्बुटेलिन, गुआफेनिसिन और मेंथोल से बना बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का सिरप है। मेरे हाथ में 60 ml का सिरप है। दो वेरिएंट्स में अवेलेबल होता है। ये है 100 ml का और ये है 60 ml का। कॉस्ट है इसकी 58 रुपीज़ और इसकी कॉस्ट है 85 रुपीज़। गीली खांसी का इलाज करना चाहते हो, गीली खांसी आपको परेशान कर रही है, बार बार कफ बन रहा है, कफ को बाहर निकालने के लिए ये बहुत ही फायदेमंद है। दोस्तों, डिलीशियस ऑरेंज फ्लेवर में अवेलेबल होने के कारण ये बच्चों के साथ साथ बड़े व्यक्ति भी पसंद करते हैं। टेस्ट बढ़िया है। गीली खांसी का या फिर गले में खराश का इलाज करने के लिए बहुत ही फायदेमंद ऐसा ये सिरप है। आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। ये जेनरिक दवा है, विदाउट प्रिस्क्रिप्शन, डॉक्टर की परमिशन के अलावा आप इसे ले सकते हैं। बात करते हैं इसकी डोसेज की। अगर आपका बच्चा 2.5 साल के ऊपर है, 3.5 साल के बीच में है तो 3.5 ml देना है। 3.5 साल के ऊपर है तो आपको 5 ml 4 बार देना है। 1 साल के ऊपर है तो आपको 2.5 ml देना है। 1 साल के अंदर के बच्चों को इसे नहीं देना है। दिया भी तो डॉक्टर की सलाह से देना है। कभी कभी इसे देने के बाद मतली या फिर पेट दर्द हो सकता है, ये सामान्य बात है। ये हमेशा होता है, ऐसा नहीं है। अल्कॉफ बहुत वेरिएंट्स में अवेलेबल है। ये ड्राई कफ के लिए नहीं है, यानी कि सूखी खांसी के लिए नहीं है, ये बात याद रखना। अल्कॉफ ऑरेंज कफ सिरप रिजल्ट में बेमिसाल ऐसा प्रोडक्ट है जिसका निर्माण किया है अल्केम लैबोरेटरीज ने। यह आसानी से जेनरिक स्टोर्स में मिल जाता है, ऑनलाइन मिल जाता है, किसी भी पंसारी की दुकान में मिल जाता है। यह आयुर्वेदिक नहीं है, यह याद रखना। डोसेस जितना बताया है उससे ज़्यादा नहीं देने का। अगर डोसेज ज़्यादा गया तो आपके हाथ पैर में कंपन आ सकता है, थोड़ा सा साइड इफेक्ट हो सकता है। इसलिए कहता हूँ कि डॉक्टर की सलाह से या फिर जो डोसेज हमने बताया है वही देना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।